दोस्तों, पापा और उसके मुन्ना जा रहे थे, तभी मुन्ना का पैर अचानक फिसल जाता है। वह एक कुआं में गिर जाता है। उसी कुएं में एक विशाल मगरमच्छ मुन्ना पे हमला कर देता है। पापा बिना देरी किए हुए ही मुन्ना का रक्षा करते हैं और उस विशाल राक्षस का सामना करते हैं। घंटों तक युद्ध चलता रहता है। तभी चूहे फौजी आते हैं और उस छोटे से मुन्ना का रक्षा करते हैं और उसे एक सुरक्षित स्थान पर रख देते हैं। यहाँ पापा और मगरमच्छ में घंटों तक युद्ध चलता रहता है। आखिरकार पापा इस मगरमच्छ को हराकर अपने मुन्ना से मिलने चले जाते हैं। चलो दोस्तों, एक लाइक कर दो।